अगर आप भी आईफोन चलाते हैं और आपके आईफोन का जो साइड का बटन होता है जिससे जो है आप रिंगर और वॉल्यूम को जो है कंट्रोल कर सकते हैं, वो काम करना उसने बंद कर दिया है, तो आप जो है किस तरीके से आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं यही बताने जा रहा हूँ। तो अगर आपको ये जानना है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैंने यही सारी चीज़ें जो हैं बताई हैं कि अगर आपका जो है जो साइड बटन होता है जिससे आप जो है रिंगर वॉल्यूम जो होती है आपकी, जिससे कि उससे आसानी से आप जो है मैनेज कर सकते हैं आसानी से, कैसे जो है अगर वो नहीं काम कर रहा है आपका तो किस तरीके से आसानी से आप जो है दूसरा तरीका जो है अपना सकते हैं। तो ये ट्रिक जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, स्किप ना कीजिएगा और वीडियो को अभी से कर दीजिएगा लाइक, क्योंकि वीडियो की भावनाओं में आप इतना खो जाते हैं कि वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों बता देता हूँ। देखिएगा साइड बटन आपका काम नहीं कर रहा है तो सबसे पहले आपको देखिएगा इसको इनेबल करना पड़ेगा। जो आप देख रहे हैं साइड में ये जो है असिस्टिव टच जो देख रहे हैं, इस तरीके से इसे असिस्टिव टच कैसे जो है इनेबल करते हैं ये देख रहे हैं आप, उसमें मैंने वीडियो बनाई हुई है, आपने नहीं देखी होगी तो देख लीजिएगा। असिस्टिव टच जो है कैसे जो है आप इनेबल कर सकते हैं वो मैंने बनाई हुई वीडियो, ठीक है। तो उसके लिए देखिएगा सबसे पहले आपको यहाँ क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर आप डिवाइस देख रहे हैं, डिवाइस पर क्लिक करना पड़ेगा और आप यहाँ पर देखिएगा देख रहे हैं म्यूट, ये देखिएगा। तो अनम्यूट करेंगे तो ये जो है साइलेंस हो जाएगा और ये करेंगे तो ये आपका रिंग हो जाएगा। यहीं से आप जो है इसे मैनेज कर सकते हैं। आपको साइड लॉक लगाने की साइड में जो बटन है अगर वो आपका काम नहीं कर रहा है तो आपको ये इस तरीके की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत अच्छा जो है तरीका है, इस तरीके से आप जो है आसानी से कर सकते हैं। इसमें अगर आप कुछ भी समझ में नहीं आए हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं एक बार और आपको करके दिखा देता हूँ। साइड ये असिस्टिव टच जो होता है इसे इनेबल करना है सबसे पहले। तो अगर ये इनेबल नहीं होगा तो आपको जो है वो वीडियो देख लीजिएगा, मैंने बताया है उसमें जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर जा कर के आप देख सकते हैं कैसे इनेबल कर सकते हैं ये असिस्टिव टच। ये देख रहे हैं आप, तो यहाँ से क्लिक करना है आपको और यहाँ डिवाइस पे जाना है और या म्यूट अनम्यूट पे जो है क्लिक है। म्यूट है तो इसका मतलब ये देखिएगा इस पर आपकी जो है कॉल रिंगर होएगी और ऐसे अनम्यूट कर देंगे तो ये आपकी जो है रिंग नहीं बजेगा, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। फिर कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी, कोई भी आशंका इससे रिलेटेड और कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हो आपकी मोबाइल पीसी लैपटॉप टेक्नोलॉजी या जॉब से रिलेटेड, यू कैन आस्क मी इन माय व्हाट्सएप और यू कैन कॉल me on my own number or you can comment in comment box. If you are new on the channel, so please click on this red subscribe button. When you will click on this red subscribe button, channel will subscribe and you will get all my informative video which I upload daily. अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब का बटन को क्लिक कर लीजिएगा। करने का फ़ायदा यही है कि मैं जो भी इंफॉर्मेशन वाली वीडियो डेली अपलोड करता हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको आपके मोबाइल में, पीसी में, लैपटॉप में जिसमें भी यूट्यूब देखते हैं उसके होम पेज पर नज़र आ जाएगी और आपको उसका काफ़ी फ़ायदा होगा। तो आई होप आप ऐसा करेंगे दोस्तों। वैसे इंशाल्लाह दूसरी भी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, जिससे कि दूसरे लोगों को भी इसका पता चल सके, दूसरे लोग आगे दूसरे लोगों के साथ ये चीज़ शेयर कर सकें। आप लोग इतना कमेंट करते हैं, इतना शेयर करते रहते हैं वीडियो और इतना सब्सक्राइब करते रहते हैं चैनल को, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। इन फ्यूचर में भी यही आशा करता हूँ कि आप लोग ऐसे प्यार दिखाते रहेंगे और जो भी आपकी मोबाइल पीसी लैपटॉप टेक्नोलॉजी और जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व करता रहूँगा, ठीक है। तो आई होप यू विल डू लाइक दिस। इंशाल्लाह मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। बस आप लोगों का ऐसे प्यार चाहिए जो कि मिल भी रहा है और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी यही आशा करता हूँ कि आप लोग ऐसे प्यार दिखाते रहेंगे और जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व होती रहेगी। तो और जितने मेरे व्यूअर सब्सक्राइबर सबको, जैसा कि मैंने बोला था, अगर आपके रिप्लाई थोड़ा डिले हुआ करे तो उसके लिए थोड़ा वेट किया करें, क्योंकि मैंने बताया था कि जो है तो बहुत से जो है आपके क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि मैं एक दिन में नहीं दे पाता हूँ रिप्लाई, तो आप उसके लिए प्लीज़ वेट किया करें। मैं वैसे तो रिप्लाई दे देता हूँ लेकिन आप जो भी आपके कमेंट होते हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट में किया करें और मुझसे जो है उन क्वेश्चन का आंसर पूछा करें, ठीक है। सो आई होप यू विल डू लाइक दिस। इंशाल्लाह मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलें, जिससे कि दूसरे लोगों को भी अगर इससे रिलेटेड नहीं पता है तो उनको इसका पता चल जाए और उनकी जो भी इससे रिलेटेड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए, ठीक है।
तो आई होप यू विल डू लाइक दिस। इंशाल्लाह मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए दोस्तों अल्लाह हाफिज़, हैव ए नाइस डे।